अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सब लोग कैसे हो? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। आप लोगों को मेरी आवाज़ से आइडिया हो रहा होगा, मेरी आवाज़ इतनी सुरीली हुई हुई है ना और मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। खैर जी, हमेशा आप लोगों ने मेरी आवाज़ को और इन्जॉय किया होगा वीडियो को। सो आज इसी आवाज़ के साथ जो है ना वीडियो इन्जॉय करें। तो मैं आपके साथ यहाँ पर चेरी क्रंच की कंप्लीट रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। तो जी, ये डेज़र्ट मैंने बनाया था अपने भाई की बर्थडे सेलिब्रेशन पर और वहाँ पर एक कमेंट आया था कि सिस्टर इसकी ना कंप्लीट रेसिपी शेयर करें। तो मैंने कहा जी, व्लॉग काफ़ी लंबा हो गया था और मैंने ना इसकी कंप्लीट रेसिपी नहीं दी थी। तो आज जी आ रहे थे घर पर मेहमान और मैंने सोचा जी चेरी क्रंच बना लेती हूँ, साथ साथ आप लोगों को भी इसकी कंप्लीट रेसिपी दे देती हूँ। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ, ये मेरी अपनी क्रिएटिविटी है। ये डेज़र्ट आप लोग पूरे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, आपको कोई भी इस रेसिपी से नहीं मिलेगी वीडियो। सो यहाँ पर जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा रही हूँ, कॉर्नफ्लोर। आज जो हम डेज़र्ट बनाने वाले हैं वो हम कॉर्नफ्लोर के साथ बनाएंगे। बेसिकली क्या करते हैं, कस्टर्ड यूज़ करते हैं, लेकिन इस डेज़र्ट में हम कस्टर्ड यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर आप कस्टर्ड पाउडर के साथ इसे बनाओगे ना तो फिर वो फ्लेवर और टेस्ट वही होगा कस्टर्ड वाला। सो मैंने ये क्रिएटिविटी की थी। यहाँ पर मैंने 1 से 1.5 लीटर यहाँ पर मिल्क लिया है और मिल्क को ना हम अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। अच्छी तरह से मीन हम 2 से 3 बार इसे बॉइल्ड आने देंगे, फिर हम लो फ्लेम करेंगे, फिर बॉइल्ड आने देंगे। ऐसा नहीं कि बस हम एक बार ही इसे बॉईल कर लें, आई मीन कि अच्छे से बॉईल करना है। आप चाहें तो बॉक्स वाले मिल्क भी यूज़ कर सकते हो किसी भी ब्रांड का, उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है डेज़र्ट का। क्योंकि मैं जब भी काऊ मिल्क यूज़ करती हूँ ना, मैं इसमें घर पर जो भी हम टी के लिए पाउडर मिल्क यूज़ करते हैं ना, वो भी आप इसके अंदर ऐड कर दो तो इससे ना टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। जी, हम इसमें 3 से 4 चम्मच चीनी के ऐड करेंगे। मैं आपको यहाँ पर अभी ये भी बता दूँ, बहुत ज़्यादा हम शुगर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि आगे हमें इसमें कंडेंस मिल्क भी ऐड करना है। सो शुगर को ना आप लाइट ही रखें। तो यहाँ पर हमने थोड़ी देर तक मिल्क को अच्छी तरह से शुगर के साथ पका लिया। अब हम यहाँ पर ले रहे हैं 3 से 4 टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर और इसमें पानी डालकर ना मैंने इस तरह से इसे लिक्विड बना लिया। 4 टेबल स्पून जो मैंने कॉर्नफ्लोर लिए है ना, ये 1 लीटर मिल्क के हिसाब से लिए हैं। आप चाहें तो ज़्यादा अगर बनाएं तो ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। और हमें ना कॉर्नफ्लोर को ग्रेजुअली ऐड करना होता है, थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे, 7-7 चम्मच हमने लाजमी चलाना होता है। सेम हम यहाँ पर ना कस्टर्ड वाला प्रोसेस करेंगे। जिस तरह से मिल्क बॉइल्ड होने के बाद हम कस्टर्ड ऐड करते हैं ना, इसी तरह से हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर ऐड कर रहे हैं। अब जी मैं यहाँ पर ना वैनिला एसेंस की 2 ड्रॉप ऐड कर रही हूँ। वो इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हमने इसमें कोई फ्लेवर ऐड नहीं किया। अगर हम यहाँ पर मिल्क में कस्टर्ड ऐड करते हैं तो वो कस्टर्ड का ऑलरेडी फ्लेवर आता है और यहाँ पर हमने जस्ट मिल्क एंड कॉर्नफ्लोर से इसे बनाया है तो इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं है। सो यहाँ पर फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए मैं 2 ड्रॉप वैनिला एसेंस के ऐड कर रही हूँ। अब जी हमने ना थोड़ी देर तक इसको कुक करना है। ऐसा नहीं कि हमने कॉर्नफ्लोर्स में ऐड किया और फ़ौरन ही हमने स्टोव को बंद कर देना है। आपने इसी अंदाजे से ऐड करना है। आप इसे थोड़ा टाइम दें, इसे कुक करें। जब इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक लगे तो आप फ्लेम को ऑफ कर दें। अब जी डेज़र्ट को साइड पे कर दें, ठंडा होने दें अच्छे से। यहाँ पर हम बना लेंगे क्रंच, क्योंकि बेसिकली डेज़र्ट नेम है चेरी क्रंच और इसके लिए क्रंच का बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन। आप कोई भी बर्तन ले सकते हो घर पे जिसमें भी आप क्रंच बनाना चाहते हो, उसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लें और 1 कप के करीब ना उसमें शुगर ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको क्या दिखा रही हूँ, ट्रे में ना मैंने एक जिप लॉक बैग को बीच में से कट किया था और इसे ओपन करके रखा था, इसलिए क्योंकि मेरे पास ना बटर पेपर मौजूद नहीं था। अगर आप लोगों के पास बटर पेपर हो ना तो आप बटर पेपर पे करो, अगर ना हो तो मेरी तरह जिप लॉक बैग को बीच में से कट करके ना उसे हल्का सा ग्रीस कर लें ऑयल या घी के साथ। ये ना मेरा पहला एक्सपीरियंस था, मैंने इससे पहले जिप लॉक बैग पे ट्राई नहीं किया था क्योंकि मेरे पास बटर पेपर नहीं था। सो मैंने सोचा कि मैं इसे जिप लॉक बैग के साथ कर लेती हूँ। बट यहाँ पर हुआ ये था, जब मैंने गरम गरम कैरेमल उसके ऊपर डाला तो आप लोगों को पता है एक शॉपर या एक जिप लॉक के ऊपर हम ये काम करते हैं तो वो बेसिकली जो है ना वो ख़राब होने लगता है। और यहाँ पर ना मैं बिल्कुल घबरा गई थी, लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं घबराने, क्योंकि ये मैं कर चुकी हूँ। आप लोगों ने ईजी होकर उसे छोड़ देना है रूम टेम्परेचर पर। लेकिन जी शुगर बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गई है और ये कलर भी परफेक्ट है। अब यहाँ पर करेंगे फ्लेम को ऑफ। ये काम जो है ना वो बहुत जल्दी में करना होता है। सो मैं कैमरा यहाँ से वहाँ नहीं साइड कर सकी, ये होता कि फिर जो कैरेमल का कलर जो है ना वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता। सो यहाँ पर देखिए बस मैंने इस तरह से इसे स्प्रेड कर दिया है और किसी भी स्पून या स्पैचुला से आपको टच नहीं करना है। देखिए जी मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, जिस तरह से मैंने इस पे क्रंच को डाला है ना वैसे ही छोड़ दिया, बिल्कुल भी टच नहीं किया। अब हम इसे रूम टेम्परेचर पे रख देंगे। अगर मेक श्योर आप फैन के नीचे रखें तो ज़्यादा अच्छा है। हमने जो डेजर्ट बना के रखा था ना वो अच्छे से चिल हो चुका है। इसमें जो बाकी चीज़ें ऐड होंगी वो मैं अब आपको
दिखा रही हूँ। यहाँ पर हम एक क्रीम बॉक्स ले रहे हैं, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। साथ हमने कंडेंस मिल्क लिया है। यहाँ पर जी कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिसमें है पिस्ता, बादाम, काजू और ब्लैक किशमिश, साथ जी चेरी जो इसकी मेन चीज़ है, और कुछ चॉकलेट चिप्स हैं। अब मैं आपको यहाँ पर ना कंसिस्टेंसी दिखा रही थी। ये थिक होने के बाद ना कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हो जाती है, और ये डेजर्ट बिल्कुल वाइट कलर में बनाते हैं क्योंकि आप जब लास्ट में इसमें क्रीम और कंडेंस मिल्क ऐड करोगे ना तो खुद ही इसका टेक्सचर थोड़ा लाइट क्रीमी कलर का हो जाता है। अभी जी हमने इसमें क्रीम और कंडेंस मिल्क को ऐड किया है और यहाँ पर ना हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के लिए मैं ले रही हूँ ये हैंड विस्कर, क्योंकि थोड़े से लम्प्स ना आए इसलिए मैं इससे मिक्स करूँगी। और अगर आप हैंड विस्कर से मिक्स करोगे ना तो मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। देखिए कितनी ज़्यादा क्रीमी फॉर्म और इसका टेक्सचर कितना अच्छा हो चुका है। अब हम यहाँ पर ना इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे, जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह है ना। यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, जो क्रंच हमने बनाया हुआ है ना वो इस स्टेज पर हम ऐड बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब भी आपने गेस्ट के आगे सर्व करना हो या अपने लिए आपने रन टाइम पर उसी टाइम पर खाना हो ना तो आप इसमें क्रंच ऐड करें, क्योंकि आपको पता है वो हमने शुगर से तैयार किया है, और तो इसलिए जब हम इस डेजर्ट में ऐड करेंगे तो वो मेल्ट हो जाएगी शुगर। सो यहाँ पर ना जब आपने गेस्ट को सर्व करना हो तभी ऐड करें। यहाँ पर मैंने ना थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें बचा ली थी सर्विंग के लिए और बाकी मैंने इसमें शामिल किया है। अब अगेन से मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। बस जी ये चेरी क्रंच मैंने ना 2 बार अब तक वेडिंग में खाया है और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। सो मैंने अपनी क्रिएटिविटी की है, इस तरह से बनाने की कोशिश की है, और फर्स्ट टाइम मैंने अम्मी के घर पर बनाया था और सब गेस्ट को बहुत पसंद आए थे ये डेजर्ट। अगर आप लोगों को भी ये वाली रेसिपी अच्छी लगी हो तो बना कर देखें, आप लोगों को भी यकीनन पसंद आएगा ये डेजर्ट। और अभी ना 15 से 20 मिनट हो गए थे, मैं यहाँ पर क्रंच चेक कर रही थी। आप लोग देख सकते हो कितने मज़ेदार से, कितने ज़बरदस्त से हमने यहाँ पर जो है ना क्रंच तैयार कर लिए हैं घर की शुगर से। और अभी बस हम इसके छोटी छोटी पीसेस कर देंगे। अगर बहुत छोटे पीसेस चाहिए ना तो आप इसे जिपलॉक बैग के अंदर डालकर ना रोलिंग पिन से भी क्रश कर सकते हो। और यहाँ पर देखो जी कितने क्रिस्टल से जो है ना हमने क्रंच तैयार कर लिए हैं। इस तरह से आप बनाकर रख लें, जब आपने डेजर्ट सर्व करना हो ना गेस्ट को तब आप कर दो। यहाँ पर जी गेस्ट मेरे आ चुके थे और अब मैं डेजर्ट सर्व करने लगी थी, और ये मैंने फ्रिज में रख दिया था तो काफ़ी अच्छे से चिल भी हो गया था। अब यहाँ पर मैंने ना इसमें क्रंच ऐड कर दिया है और अब हम कर लेंगे इसकी थोड़ी सी सर्विंग, क्योंकि जी सर्विंग तो है मस्ट। और मैं आपको ये भी बता दूं, जब हम लोगों ने वेडिंग पर ये डेजर्ट खाया था ना तो हमें भी उन्होंने सर्विंग करके दी थी। इससे ही तो मुझे पता लगा था कि इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड हुई हुई हैं। सो यहाँ पर जो है ना ये मेरी अपनी क्रिएटिविटी चेरी क्रंच की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना है। और मुझे नहीं पता कि वेडिंग पे किस तरह से बनाते हैं, बट मैंने जो बनाया था ना वो भी बड़ा हिला जवाब था और सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। उम्मीद है कि आप लोगों को भी आज की चेरी क्रंच की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। बहुत मज़े का डेजर्ट है, आप लोग भी ज़रूर बनाएं, मुझे अपना फीडबैक दें। चलें जी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।